अनूपपुर जिले के कोतवा रेलवे स्टेशन से बाहर खड़े दोपहिया वाहन को अज्ञात चोरों ने चोरी कर लिया। दरअसल परिवार के सदस्यों को व्यक्ति स्टेशन के अंदर परिजनों को छोड़ने गया था। बाहर आकर देखा कि दोपहिया वाहन नहीं है। आसपास तलाश करने पर जब नहीं मिला तो इसकी शिकायत व्यक्ति ने पुलिस के पास की है। पुलिस ने शिकायत लेते हुए मामले की जांच में जुटी हुई है। कोतवा थाना अंतर्गत वार्ड क्रमांक 2 निवासी संजय सराफ ने थाने पर शिकायत दर्ज करते हुए बताया कि दिनांक 2-3 की दरमियानी रात अपने परिजनों को रेलवे स्टेशन कोतवा छोड़ने हेतु अपनी मोटरसाइकिल क्रमांक MP 65 MC 2938 से रात लगभग 1 बजे गया हुआ था। बाहर गाड़ी खड़ी थी। जैसे ही ट्रेन में परिजनों को चढ़ाकर हम लोग बाहर आए तो देखे कि हमारी मोटरसाइकिल वाहन नहीं थी। आनन फानन में आसपास दोपहिया वाहन की तलाश की गई। ना मिलने पर इसकी शिकायत कोतवा थाने पर की गई। हालांकि रात में पुलिस ने वाहन चोरी की शिकायत नहीं ली। संजय सराफ ने सुबह जाकर थाने पर शिकायत दर्ज कराई, जिस पर पुलिस ने वाहन तलाश हेतु जुट गई। संजय ने पुलिस को बताया कि जब हम परिजनों को छोड़ने स्टेशन गए थे तो 4 से 5 लड़के स्टेशन के आसपास घूम रहे थे। हालांकि GRP पुलिस भी रेलवे स्टेशन में मौजूद रहा। इसके बावजूद भी वह लड़के स्टेशन परिसर पर घूमते रहे। जब हमारी बाइक चोरी हुई तो उन लड़कों का पता नहीं था। संजय ने बताया कि अगर पुलिस CCTV कैमरे खंगाले तो निश्चित ही कहीं ना कहीं वह लड़के CCTV कैमरे में कैद होंगे। हालांकि पुलिस पिछले 2 दिनों से संजय की बाइक ढूंढने पर लगी हुई है, लेकिन अभी तक पुलिस को सफलता नहीं मिल पाई। गौरतलब है कि नगर में लूट चोरी जैसी वारदातें बढ़ती जा रही हैं। कहीं ना कहीं लोगों में अब पुलिस का खौफ नहीं है, इसलिए लूट चोरी जैसी वारदातें नगर में आम हो चला है, जिसका खामियाजा यहाँ के लोगों व व्यापारियों को उठाना होता है। हाल ही के दिनों नगर के बीचों बीच एक वृद्ध व्यक्ति के डिग्गी से 50,000 की लूट हुई थी, जिसे अभी पुलिस ढूंढने में नाकाम साबित है। वहीं बीते दिनों 2.5 लाख रुपए की चोरी वार्ड क्रमांक 7 में हुई। यहाँ पर भी चोरों को पकड़ने में पुलिस नाकाम साबित दिख रही है। अब लोगों का कहना है कि पुलिस भी लापरवाही बरत रही है, जिससे चोरी की वारदात नगर में कम होने का नाम नहीं ले रहा। इस संबंध में थाना प्रभारी अजय बैगा का कहना है कि हमने अभी तक मुकदमा कायम नहीं किया। स्टेशन परिसर से बाइक चोरी हुई है, इसलिए मामला GRP का बनता है। हालांकि हम चोरों की तलाश में जुटे हुए हैं। अगर हमें मिल जाता है तो बाइक बरामद कर कार्रवाई करेंगे, लेकिन अभी तक पुलिस ने बाइक चोरी के मामले पर मामला दर्ज नहीं किया। अब देखना होगा पुलिस नगर में बढ़ते चोरी को कैसे रोक पाती है, जिससे लोग राहत की सांस ले सकें। मेरी बाइक हीरो शाइन थी और रेलवे परिसर में हम उसको रात 2 तारीख की रात को अंबिकापुर दुर्ग ट्रेन से हमको रायपुर जाना था। उसमें हम अपनी फैमिली को लेकर के स्टेशन गए थे और गाड़ी में सामान रख के स्टेशन पहुंचाने गए और वहाँ स्टेशन में जो है 4-5 लड़के लफार टाइप के घूम रहे थे। उनको देख के हमें शंका हुई तो हम गाड़ी आधी घंटा उस दिन लेट हो गई, तो हम वापस जाकर के गाड़ी को एक बार फिर से देखे तो गाड़ी अपनी जगह पे खड़ी थी। और उसके बाद जो है स्टेशन में एक RPF वाला भी जो है अपनी ड्यूटी पे था और गाड़ी हमारी वापस हमको दिख गई तो हम वापस स्टेशन आ गए। और जब ट्रेन आई और ट्रेन जब छूट गई चली गई तो हम अपनी जगह पे जाके देखते हैं तो गाड़ी वहाँ से गायब थी। हमने इसकी सूचना रात में RPF वालों को भी दिया और पुलिस थाने में भी जाकर के जो है सूचना दिया। सूचना देने के बाद उन्होंने रिपोर्ट नहीं लिखा, बोले आप कल सुबह आकर के जो है रिपोर्ट लिखाइएगा। अभी जो है सब अधिकारी लोग चुनाव में ड्यूटी में लगे हैं, तो आप सवेरे आपका काम होगा। दूसरे दिन हम वहाँ जा कर के अपने शिकायत की पावती लिए और उन्होंने कहा ठीक है, हम इसमें जैसा भी प्रयास होगा कर रहे हैं और आपको जो सूचना देंगे। लेकिन अभी तक हमको उनके द्वारा कोई भी सूचना गाड़ी के संबंध में प्राप्त नहीं हुई है। कितने दिन हो गए? 2 तारीख की घटना है और आज 4 तारीख है।